हेलो दोस्तों, खेमपुर रिपेयर यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे पास में 4440 की आईसी है। और दोस्तों आज मैं आपको इस आईसी की जो पिनें हैं ना उनकी जानकारी देने वाला हूं कि कौन सी पिन किस काम में आती है। अच्छा दोस्तों, अगर आपके पास कोई एम्पलीफायर है 4440 का तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि अगर आप इस वीडियो को देखेंगे तो इसकी पिनों की जब आपको जानकारी हो जाएगी तो आप वायरिंग भी बड़ी ही आसानी से कर सकते हैं। मैं इसकी दोस्तों पिनों की जो जानकारी देने वाला हूं वो आपको डायग्राम बनाकर दिखाऊंगा, जिससे कि आपको कनेक्शन समझने में आसानी हो, कोई भी दिक्कत ना आए। तो पहले मैं आईसी बना लेता हूं ताकि वीडियो बड़ा ना हो, उसके बाद मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। देखिए दोस्तों, कुछ इस तरीके से मैंने आईसी को बनाया है। आप इस पर ध्यान ना दें कि ये कैसी मैंने टेढ़ी मेढ़ी बनाई है, इस चीज़ पर आप ध्यान बिल्कुल भी ना दें। मेन जो मैं आपको बता रहा हूँ जानकारी, आप उस पर ध्यान दें, ठीक है। और यहाँ पर एक दो मैंने वर्ड गलत लिख दिए थे, उनको कट कर मैंने सही कर दिया। तो जो हमारी दोस्तों सप्लाई देने वाली जो पिनें हैं वो कुछ इस तरीके से हैं कि 4440 के आईसी में टोटल 14 पिनें होती हैं, ठीक है। इसमें भी मैंने 14 ही पिनें बनाई हैं। और ये जो मैंने आईसी का डायग्राम बनाया ये इस तरीके से बनाया, इस तरीके से नहीं बनाया। तो ऐसे आप आईसी को रखकर कनेक्शन ना करें। आप ध्यान रखें, जब भी आप अपने बोर्ड के कनेक्शन करें तो आईसी इस तरीके से होना चाहिए, ठीक है। तब कनेक्शन आपके बोर्ड के सही होंगे। और ये जो मैंने बनाए हैं, ये जो मैं आपको कनेक्शन बता रहा हूँ ये इस तरीके के बोर्ड के बता रहा हूँ जिसमें 4440 की 2 आईसी लगी होती हैं, ठीक है। यानी कि डबल चैनल वाले के कनेक्शन मैं आपको बता रहा हूँ। अब दोस्तों इसमें जो पिनें हैं वो मैं सारी पिनें तो आपको नहीं बताऊंगा, क्योंकि सारी पिनों पर आप देख सकते हैं कैपेसिटर वगैरह लगे हैं, तो यहाँ पर उनका कोई बताने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि वो तो पहले से ही बोर्ड में लगे होते हैं। हम बात कर रहे हैं आज वायरिंग के बारे में, कनेक्शन के बारे में, कि आईसी पर हम सप्लाई कैसे देंगे और आईसी को हम कैसे चालू कर सकते हैं अगर वायरिंग टूट जाती है तो दोस्तों ध्यान देने वाली बात यह है, जो पहली पिन है वो NF1 की है, उस पर हमें कोई ध्यान नहीं देना है। जो हमारी 2 नंबर की पिन है उस पर ध्यान देना है। तो ये जो हमारी 2 नंबर की पिन है ना दोस्तों, ये हमारी है ऑडियो इनकी, ठीक है। इस पर हम अपनी ऑडियो देंगे, चाहे आप ब्लूटूथ से दें, यूएसबी कार्ड से दें या फिर ऑक्स से दें, किसी भी चीज़ से दें, आपको ऑडियो इस पिन पर देना है। ये आपको ध्यान रखना है, जो हमारी 2 नंबर की पिन है। और जो हमारी 3 नंबर की पिन है ना, यहाँ पर जो 3 नंबर की पिन है, ये पिन यहाँ पर लिखा हुआ भी है, देखिए GND, ठीक है। यानी कि ये पिन हमारी है ग्राउंड की। तो 3 नंबर की पिन जो है हमारी वो हो गई ग्राउंड की, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पर -12 वोल्ट, ठीक है। ये -12 वोल्ट की पिन है। इसके बाद में दोस्तों 4 नंबर की पिन को छोड़ दो और 5 नंबर की पिन को भी छोड़ दो। 6 नंबर की पिन जो है वो भी यहाँ पर जो है दोस्तों वो है ग्राउंड की, ठीक है। तो हमने इसको यहाँ पर कनेक्ट कर दिया है। इसके बाद में एक ग्राउंड की पिन और है दोस्तों, और वो है लास्ट वाली पिन 14 नंबर की। इस पिन को भी मैंने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया है। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जब भी आप अपने बोर्ड में अगर आपके प्रॉब्लम आ जाए तो आपको ग्राउंड सारी पिनों पर चेक करना है। कभी कभी प्रिंट जो बीच में है वो क्रैक हो जाते हैं या फिर शॉर्ट भी हो जाते हैं, तो उस वजह से भी हमिंग वगैरह आने लगती है बोर्ड में। तो इसलिए आपको ग्राउंड तीनों पिनों पर चेक करना है, 3 नंबर पर, 6 नंबर पर और 14 नंबर पर, ठीक है। अगर हम आईसी की बात करें तो आप देख सकते हैं इसमें टोटल 14 पिनें हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 और ये 14, ठीक है। 14 पिनें हैं इसमें टोटल। अब हम बात करते हैं स्पीकर की। तो देखिए जहाँ पर ये आउट लिखा है मैंने OUT, आउट 2, और यहाँ पर लिखा है आउट 1, ठीक है। तो ये जो दोनों पिनें हैं ना, ये दोनों आउटपुट की पिनें हैं और ये दोनों स्पीकर की पिनें हैं, ठीक है। यानी कि हमें स्पीकर में जो सप्लाई देना है वो ग्राउंड से नहीं देना है, दोनों पिनें आईसी से लेना है। वरना जैसे 6283 होता है तो उसमें 6283 के बोर्ड में क्या होता है, एक आप सप्लाई देते हैं पिन से और दूसरी सप्लाई आप ग्राउंड पर कनेक्ट कर देते हैं, तो इस तरीके से स्पीकर वर्क करता है। लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, इसमें आवाज़ के लिए, स्पीकर को बजाने के लिए दोनों पिनें अलग से दी गई हैं, ठीक है। तो ये जो 2 पिनें हैं ना, ये आपको
स्पीकर में कनेक्ट करना है। ठीक है, इस तरीके से ये आपको स्पीकर में कनेक्ट करना है। तो ये स्पीकर की पिन हो गई। अब इसके बाद जो ये 11 नंबर की VCC वाली पिन है, ये वाली पिन, तो ये पिन दोस्तों जो है ना, ये पिन है आपकी 12 वोल्ट प्लस की। जो 12 वोल्ट की प्लस की सप्लाई होगी वो इस पिन पर दी जाती है, 11 नंबर पिन पर। अगर आपकी आईसी वर्क नहीं करती है तो आप एक बार इस 11 नंबर की जो पिन है इस पर वोल्ट चेक करें। ठीक है, ग्राउंड सारे चेक करें, वोल्ट चेक करें, आपको पता चल जाएगा। वोल्ट अगर नहीं आते हैं तो फिर आपके सप्लाई में प्रॉब्लम है, वोल्ट आते हैं तो आईसी में प्रॉब्लम है। लेकिन ये आप ध्यान रखें दोस्तों, जब भी आप कभी आईसी को चेक कर रहे हैं तो अगर आईसी ज़रूरत से ज़्यादा हीट हो रही है, मान लीजिए कि आपका जो साइट है वो ज़रूरत से ज़्यादा हीट हो रही है, या फिर एक आईसी में साउंड आ रही है दूसरी में नहीं आ रही है, तो आप बोर्ड में ये कर सकते हैं चेक करने के लिए कि यहाँ पर ये जंपर दिए हुए होते हैं। ठीक है, तो ये जंपर सप्लाई के होते हैं, वैसे इसमें नहीं है दोस्तों सप्लाई का। ये डायरेक्ट ही पिन यहाँ पर डायरेक्ट ही आईसी पर दे दिए। कभी कभी बहुत से बोर्डों में यहाँ पर जंपर होता है, तो वो जो जंपर होता है ना, आप उसको हटाकर एक एक आईसी करके चेक कर सकते हैं। इसके लिए आपको आईसी निकालना नहीं पड़ेगी, इसमें आपका टाइम भी बचता है। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।